ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਾਇਟ ਵਿਦ ਮਨਦੀਪ ਮੈਂ ਆਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਹੋਵੋਗੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਤਹਿਤ ਐਕਸਪਰਟਸ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮੁਲਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ 'ਚ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ RCIC ਮੈਂਬਰ ਅੰਕਿਤ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਟੂਰਿਸਟ ਵੀਜ਼ਾ ਜਾਂ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ LMIA ਦੇ ਥਰੂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਪਲਾਨਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁਖ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ RCIC ਮੈਂਬਰ ਮਿਸਟਰ ਅੰਕਿਤ ਬਾਲਨ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹੈਲੋ ਕੈਸੇ ਹੋ ਸਰ ਬੜੀਆ ਮੈਮ ਆਪ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੋ ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਖੂਬ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਨੈਕਸਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਗਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਚਰਚਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਰਹੇਗਾ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਕਾਫੀ ਤੁਸੀਂ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੋ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਐਸਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮਿਲ ਜਾਏ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਕੇ ਸੈਟਲ ਹੋ ਸਕੋ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸਲ 'ਚ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਕਿ ਅੰਕਿਤ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਕੌਣ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਫਾਈਲ ਲਾਂਚ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਨੋਮਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਕੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਅਰਾਊਂਡ 10 ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇ ਜਿਨਕੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕੁਝ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵਾਂ ਕੇ ਲੇਬਰ ਨੀਡਸ ਕੋ ਐਡਰੈਸ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਕੁਝ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਸੇ ਲਿੰਕ ਹੈ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੋਨ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਹੈ ਐਂਡ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਮੇ ਆਪਕੋ ਜੋਬ ਆਫਰ ਕੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਐਂਡ देयर आर ਮੈਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕੀ ਆਪਕੋ ਕੋਈ ਜੋਬ ਆਫਰ ਕੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਪ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇ PR ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ ਓਕੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕੋ ਨਾ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਡਿਟੇਲ ਮੇ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਇਹ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਿਸੇ ਆਪਨੇ ਅਭੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਆ ਕਿ ਕੁਝ ਮੇ ਜੋਬ ਆਫਰ ਹੈ ਕੁਝ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਵਰਕ ਕੈਸੇ ਕਰਤਾ ਹੈ ਐਂਡ ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਕਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਮੇ ਸਕੋਰ ਕਮ ਹੈ देयर आर ਮੈਨੀ ਓਕਿਊਪੇਸ਼ਨਸ ਕੀ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸਕਿੱਲ ਟ੍ਰੇਡ ਕੇ ਵੈਲਡਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ੀਅਨ CNC ਮਸ਼ੀਨ ਆਪਰੇਟਰ ਹੈਵੀ ਮਸ਼ੀਨ ਆਪਰੇਟਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਕਿੱਲ ਟ੍ਰੇਡਸ ਹੈ ਉਹ ਕਾਫੀ ਡਿਮਾਂਡ ਮੇ ਹੈ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇੱਕ ਮੈਨੀਟੋਬਾ ਦਾ ਡਰਾਇਆ ਥਾ ਜਿਸ ਮੇ ਜਿਨਕਾ CRS ਸਕੋਰ 250 ਹੈ ਉਨ ਸਭੀ ਕੋ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਗਈ ਹੈ ਸਿਮਿਲਰਲੀ 23 ਮਾਰਚ ਕੋ ਇੱਕ ਔਰ ਡਰਾਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਿਵ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਐਂਡ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰਸ ਕੋ ਉਹਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਆ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਟਾਰਗੇਟਿਡ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਸ ਹੈ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਮੇ ਵੈਲਡਰਸ ਕੀ ਕਮੀ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਲੋਗੋ ਨੇ ਆਪਣੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਬਣਾ ਰੱਖੀ ਵੈਲਡਰਸ ਕੀ ਉਨ ਸਭੀ ਕੋ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਐਂਡ ਦੇ ਕੈਨ ਅਪਲਾਈ ਫੋਰ ਦ PR ਐਂਡ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇੱਕ ਡਰੋ ਆਇਆ ਥਾ ਸਸਕੈਚੁਨ ਮੇ ਜਹਾਂ ਦੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵੈਰੀ ਫੇਮਸ ਹੈ SINP ਓਕਿਊਪੇਸ਼ਨ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਐਂਡ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ PNP ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇ ਸਕਿਲਡ ਜਿਸ ਮੇ ਵੈਲਡਰਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ੀਅਨ ਪਲੰਬਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਕਿੱਲ ਟ੍ਰੇਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੈ ਉਨ ਸਭ ਕੋ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨਸ ਆਈ ਥੀ ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕੀ ਲੋਕ ਆਪਣੀ PR ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕੋ ਫਿਰ ਸੇ ਥੋੜਾ ਸਾ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਓਕਿਊਪੇਸ਼ਨ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਹਮ ਜੈਸੇ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਤੋ ਉਹ ਉਸਕੋ ਥੋੜਾ ਸਾ ਪਲੀਜ਼ ਸਮਝਾਏ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੇ ਓਕਿਊਪੇਸ਼ਨ ਡਿਮਾਂਡ ਜੈਸੇ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਮਤਲਬ ਕੁਝ ਓਕਿਊਪੇਸ਼ਨਸ ਕੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਮੇ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਇਸ਼ੂ ਕਰਤੀ ਹੈ कि इन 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 प्रोग्राम्स के हमें वर्कर्स चाहिए देन दे सेंड द इनविटेशंस एक प्रोग्राम है नोवा स्कोशिया में इसका नाम है नोवा स्कोशिया ऑक्यूपेशन इन डिमांड जिसमें 5 ऑक्यूपेशंस में शॉर्टेज है फर्स्ट वन इज फूड सर्विस सुपरवाइजर रेस्टोरेंट जो वर्कर्स होते हैं जो वेटर्स होते हैं किचन हेल्पर होते हैं उनकी शॉर्टेज है नर्सेस की शॉर्टेज है ट्रक ड्राइवर्स की शॉर्टेज है ये प्रोग्राम आप जॉब ऑफर के साथ डायरेक्टली कैनेडा में PR ले सकते हो और कनाडा में मोर देन 100 PNP प्रोग्राम्स है 100 तरीके के रास्ते आप कनाडा जा सकते हो ओके जॉब ऑफर जो है वो किसी भी प्रोग्राम में हमें अप्लाई करना जैसे अभी आपने नोवा स्कोशिया प्रोग्राम का जिक्र किया ना तो इस प्रोग्राम में LMIA या जॉब ऑफर या LMIA और जॉब ऑफर दोनों एक ही चीज है इसको समझाएं नो मैम इट्स अ डिफरेंट स्टोरी आपको जो नोवा स्कोशिया एम्प्लॉयर से एक जॉब ऑफर लेना है उसका नाम है NSNP 200 ठीक है ये जॉब ऑफर लेके आप अपनी PNP की एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो नोवा स्कोशिया गवर्नमेंट पे ओके फॉर एग्जांपल एक मैं प्रोग्राम बताता हूँ जिसमें जॉब ऑफर की रिक्वायरमेंट ही नहीं है ओंटारियो में ह्यूमैनिटेरियन कैपिटल सस्केचुन में SINP में ऑक्यूपेशन इन डिमांड ठीक है नोवा स्कोशिया में जो प्रायोरिटी स्ट्रीम है उसमें जॉब ऑफर की रिक्वायरमेंट नहीं है अगर आपका स्कोर
300 प्लस है। अल्बर्टा में भी एक बहुत बढ़िया प्रोग्राम है, अगर आपका अल्बर्टा में कोई रिलेटिव रहता है पीआर ब्रदर एंड सिस्टर, आपको प्रायोरिटी देगी वहाँ की गवर्नमेंट। ओके ठीक है, कि आप ऑलरेडी आपका वहाँ ब्लड रिलेशन, कोई ब्लड रिलेशन है तो उस चीज के एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलते हैं। ओके, जो 300 से ज्यादा जिस किसी का भी सीआर स्कोर है, अगर उनका एक्सपीरियंस है स्किल ट्रेड में, इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर हैवी मशीन ऑपरेटर्स और बॉयलर, तो वो काइंडली कॉन्टेक्ट करें, हमारे पास उनके लिए एक बढ़िया ऑप्शन है, हम उनको पूरा गाइड कर सकते हैं कि आप अपनी पीआर कैसे ले सकते हो। ओके, अच्छा नो कोड का क्या सीन होता है कि नो कोड, इतने नो कोड के तहत आपकी जो है एप्लीकेशन लॉन्च होगी, नो कोड की जो जानकारी है वो कैसे पता चलती है? मैम पहले ये नो कोड सिस्टम होता है नेशनल ऑक्यूपेशन क्लासिफिकेशन, इसमें एक जो आपका जो जॉब टाइटल है उसके सामने एक कोड बना दिया गवर्नमेंट ने, अब ये चेंज हो चुका टीयर सिस्टम। ओके, इसमें टीयर सिस्टम है 0, 1, 2, 3, ये होते हैं स्किल लेवल के, 4, 5 होते हैं लो स्किल लेवल के। ठीक है, अब स्किल लेवल में जितनी भी मैनेजरल पोजीशंस होती है, जितनी भी आपकी स्किल्स हाई होती है उसको बोलते हैं स्किल्ड वर्कर, एंड जिसमें लो स्किल्स होती है उसको बोलते हैं लो स्किल। एंड आप अपना नो कोड फाइंड कर सकते हो, इट्स वेरी सिंपल, आप गूगल पे जाओगे फाइंड माइन एनओसी करके आप टाइप करोगे, आप अपना नो कोड फाइंड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर जॉब ड्यूटीज एंड द पोजीशन। ठीक है, किन किन पैरामीटर्स के ऊपर पीएनपी में फाइल लॉन्च की जाती है, मैं बेसिक पैरामीटर्स को जानना चाहूंगी, चाहे वो कोई भी फैक्टर्स है उनके बारे में। देखो दो फैक्टर्स है, अगर आपके पास जॉब ऑफर है देन आप डायरेक्टली पीएनपी की एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो, उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है डिफरेंट अपॉन डिफरेंट प्रोविंसेस। ठीक है, राइट, मोस्ट ऑफ द प्रोग्राम्स की रिक्वायरमेंट है आपके पास 1 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो आपका ऑक्यूपेशन डिमांड में होना चाहिए। सेकंडली आपके पास सीएलबी लेवल 6 बैंड होना चाहिए, 4 to 6 बैंड वेरीज फ्रॉम प्रोविंस टू प्रोविंस। ठीक है, देन आप अपना एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट बनाओगे, वहां की गवर्नमेंट आपको इनविटेशन भेज देगी। ठीक है, देन यू विल सबमिट योर पीएनपी। ओके, सेकंड ऑप्शन है ऐसे पीएनपी प्रोग्राम जो एक्सप्रेस एंट्री से लिंक है। अब पास्ट में नोवा स्कोशिया गवर्नमेंट ने नर्सेस को टारगेट किया था, ऑल ओवर द वर्ल्ड जिन नर्सेस ने अपनी एक्सप्रेस एंट्री की प्रोफाइल बना रखी थी सभी को इनविटेशन भेजी है। ठीक है, जिससे एक्सप्रेस एंट्री में जिनका स्कोर 300 प्लस था उन सबको इनविटेशन भेज दिया, देन इट्स अ देन उनको पीआर मिल गई। सो इट्स अ ग्रेट वे टू गेट द पीआर, अगर आपका एक्सप्रेस एंट्री में स्कोर कम है, आपकी लैंग्वेज रिक्वायरमेंट भी कम है, देन आप पीआर ले सकते। अच्छा, फैमिली के पीआर होने के भी कुछ चांसेस होते हैं कि सिंगल एप्लीकेंट ही पीआर पे जाता है और फिर कुछ टाइम बाद अपने जो स्पाउस है या फैमिली मेंबर बच्चे हैं उनको इनवाइट कर सकता है? मैम इसमें जितने भी पीएनपी और पीआर प्रोग्राम्स हैं, मोस्टली प्रोग्राम्स में आप अपनी फैमिली को अप्लाई करते हो, जो मेन एप्लीकेंट है वो अपने स्पाउस को एज ए डिपेंडेंट एड करेगा और पूरी फैमिली ही कनाडा, इंडिया से कनाडा पीआर पे जाती है। जी ठीक है, तो थैंक यू अंकित हमें इतनी चीजों को एक्सप्लेन करके बताने के लिए। हमारे दर्शकों से इजाजत लेने का समय हो रहा है, तो एक तो मैसेज मैं चाहूंगी हमारे दर्शकों के साथ आप कुछ शेयर करें, इसके अलावा ऑक्यूपेशन इन डिमांड जो वेस्टर्न ओवरसीज को लगता है, जो अंकित बालन को लगता है कि ये लोग हमारे साथ जुड़े, हम इनकी किसी ना किसी तरीके से आगे सेटलमेंट ऑप्शन में मदद कर सकेंगे, तो वो क्या ऑप्शन हो सकते हैं? इन द लास्ट मैं ये कहूंगा, अगर आपका सीआरएस स्कोर कम है और आपकी एज ज्यादा और आप आईएलटीएस में इतना स्कोर नहीं कर पा रहे हो, पीएनपी इज द आइडियल ऑप्शन फॉर यू, कि आप अपने कनाडा में पीआर ले सकते हो। देयर आर मेनी प्रोग्राम्स फ्रॉम नोवा स्कोशिया टू ब्रिटिश कोलंबिया, ओंटारियो, मैनिटोबा, सस्कैचुन, हर किसी के पास ऐसे प्रोग्राम्स है जो स्पेशल ऑक्यूपेशंस को टारगेट करता है, फॉर एग्जांपल नर्सिस, क्या नाम है, इलेक्ट्रिकल ट्रेड्स, प्लम्बिंग ट्रेड्स, कारपेंटर्स और जितने भी ट्रेड्स है, सीएनसी मशीन ऑपरेटर्स जो मेटल फैब्रिकेशन वर्क करते हैं, या आप एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब करते हो, ये सारे ही ऑक्यूपेशंस वेरी डिमांड में है और आप अपनी पीएनपी का रास्ता बना सकते हो। इसके लिए आपको हमें कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा, हम आपको राइट प्रोग्राम गाइड करेंगे कि आपको इस प्रोग्राम में जाना है और उसकी क्या स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, बिकॉज मैम जो हर प्रोग्राम है उसकी, फॉर एग्जाम्पल नोवा स्कोशिया प्रोग्राम, उसकी डिफरेंट रिक्वायरमेंट है। अगर हम बात करते हैं SINP ऑक्यूपेशन डिमांड, उसकी सेपरेट रिक्वायरमेंट है और वो पॉइंट बेस सिस्टम है, राइट। सो वी हैव टू जज द प्रोफाइल कि कौन से कैंडिडेट किस प्रोफाइल में मैच हो रहा है। ठीक है, जाते जाते एक सवाल और, क्या पीएनपी में भी 8777 स्कोर का होना लाजमी है या कुछ और इसका क्राइटेरिया है? डेफिनेटली नॉट मैम, कि आपको 8777 बैंड लेना है, काफी कम स्कोर वालों के भी इन्विटेशन आई है। एग्जाम्पल है कि जो 250 सीआर स्कोर है, 250 सीआर स्कोर मतलब जिसने
एटलीस्ट हार्डली 6 बैंड लिए हैं, उनको भी इनविटेशन आई है। सो डिपेंड्स कि आपका जो प्रोफेशन है उसकी रिक्वायरमेंट कितनी है, वो डिमांड में कितनी, डिमांड में कितनी। ठीक है सर, साथ जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। तो आपको हमारी ये चर्चा किस तरीके की लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके किसी सवाल पर हमें आपको जवाब देना चाहिए तो वो भी आप हमें कमेंट करके हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अभी हम और भी बहुत सारे वीडियोस लेके आपकी कचहरी में हाजिर होंगे। फिलहाल के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।